ये जो आपको इतना सारा खेत दिख रहा है ना, ये पूरा मेरा नहीं है। सो हे गाइस, वेलकम बैक टू माय मिनी ब्लॉग। तो आज मैं आ जाता हूँ दोस्त के साथ खेत। हम ऐसी जगह जा रहे थे जहाँ बाइक नहीं जा पाती, तो हम पैदल ही निकल जाते हैं। वो आगे आगे और मैं उसके पीछे पीछे चला जा रहा था। मुझे भी नहीं पता था कि हम लोग कहाँ जा रहे हैं, बस मैं तो उसे फॉलो कर रहा था। तो हम पहुँच जाते हैं उसके खेत, जहाँ कुछ लोग काम भी कर रहे थे। चारों तरफ ग्रीन ग्रीन ग्रीन, इतना ग्रीन लग रहा था मानो नेचर ने फिल्टर लगा दिया। फिर हल्की हल्की बारिश होने लगी थी, तो हम वापस घर के लिए निकल गए। कल फिर किसी के खेत में फ्री का एडवेंचर।